नमस्कार, मैं शिवम। आप सभी देख रहे हैं सिमरा दर्पण न्यूज। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबर। उत्तर प्रदेश रायबरेली में आम आदमी पार्टी ने आज आम आदमी कार्यालय रायबरेली बस स्टॉप पे एक अहम खास बैठक बुलाई, जिसमें आगामी 14 मार्च को चाय पे चर्चा की जाएगी और उसमें अहम मुद्दा उठाया जाएगा। रायबरेली के सर्वांगीण विकास के लिए रोड, पानी, सीवर, शिक्षा एक समान हो एवं री एडमिशन, जो कि बार बार विद्यालयों में एडमिशन लिए जाते हैं, इन सब पर आवाज़ उठाएगी आम आदमी पार्टी के सभी कार्यकर्ता। रामू दादा ने एक अहम सक्रिय कार्यकर्ता के रूप में भरी हुंकार। और वहीं पर जिला अध्यक्ष इंद्रमोहन सिंह ने बताया सभी कार्यकर्ताओं को धन्यवाद ज्ञापित दिया और अहम बैठक में अपने मुद्दे को उजागर करने और अपने लक्ष्य से भटकना नहीं है और काम करना है। ये आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश रायबरेली से सिमरा दर्पण ब्यूरो चीफ राजेश सिंह की रिपोर्ट। और इसी तरह जुड़े रहिए हमारे ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे चैनल से।